आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ खांसी के लिए एक ऐसी टैबलेट जो मात्र 5 रुपए की आती है और आपकी सूखी खांसी को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी टैबलेट आती है, जिसका नाम है टॉस्क्यू DXDT टैबलेट। बेसिकली ये माउथ डिजर्वल टैबलेट होती है। अगर आप इसको मुंह में वैसे डालोगे तो डिजर्वल हो जाएगी। इसमें 3 इंग्रेडिएंट्स होते हैं, डेक्स्ट्रोमेथ्रोफिन हाइड्रोब्रोमाइड, जो कि एक कफ सब्सटेंट होता है जो सूखी खांसी को कम करने में मदद करेगा। दूसरा इसमें आ जाता है क्लोरामाफेनिमाइन, जो एंटी हिस्टामाइन होता है, एलर्जी खांसी वगैरह को दूर करने में मदद कर सकता है। तो तीसरे इसमें फेनिलेफ्रिन होता है जो डिकंजेस्टेंट होता है, जो नोज ब्लॉक को कम करने में मदद करेगा। उपयोग के बारे में बात करें, सूखी खांसी हो गया, एलर्जी खांसी हो गया, डस्ट एलर्जी खांसी हो गया, थ्रोट इन्फेक्शन हो गया, गले में खराश हो रही है, खसखसाहट हो रही है, आंखों में पानी आ रहा, छींकें आ रही है या नाक बंद हो रही है, तो ऐसी कंडीशनों में टॉस्को DT को यूज़ कर सकते हैं। ये सूखी खांसी वाले इंग्रेडिएंट्स इसमें डाले गए हैं जो बेस्ट काम करते हैं। सुबह शाम इस टैबलेट का यूज़ किया जा सकता है। अगर आप सिरप नहीं लेना चाहते हो तो इस टैबलेट का आप यूज़ कर सकते हैं।